नमस्कार दोस्तों, आज आपको खर्राटों से निजात पाने का मैं अचूक उपाय बताने वाला हूं। देखिए, अपने गर्दन पे पहले लेफ़्ट साइड 20 बार ऊपर से नीचे रब करें। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20। फिर राइट साइड 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20। जी हाँ, यदि आप ऐसे 20 बार रब करते हैं दोनों साइड, 1-1 मिनट के गैप में आपको ऐसे 3 बार रब करना है और दिन में 3 बार करना है और 2.5 लीटर पानी आपको पीना है। निश्चित ही आपके खर्राटे पहले ही दिन से कम होना चालू हो जाएंगे। जय हिंद दोस्तों।